맞아요. 네.
Actually, Lionel Head trailer mein hai, and until now my audience hasn't seen that trailer yet. So I think we'll come back and chat about this. Yeah, guys. My adjective, which is added to everything. So let's see you get the full form. What's the word? Oh, you haven't got it to the end. No. So that's my 20-year challenge. You should tell me, you have to tell me, what is that word that in my time used to be a verb and now it's become an adjective, added in front of everything. Cool. You know, a verb is a doing word. Doing. Doing being the operative. You got it. Doing. We leave it at doing. Your classmate. Yeah. Classmate, right? Look, classmate. Who's your college mate? School. Rosewood High. Oh, God. Chalo, apna challenge. So, let's begin. Who's first? Guys, come on. Me. So, yeah. Me, let's go. Come on. What is OOTD? OOTD. Of the day. Yeah. Oh, okay. Thank you. Well done. Okay, Ekon. Yeah. So, I'll be asking, what is IDGAF? I don't give a... Okay, what is Jomo? J-O-M-O. Wait. You M-L. So it has to be the verb. Yeah, they got all of them. Guys, you are two millennials for your age. Find my life. Okay, so the last one. What is W-Y-D? What are you doing? Yeah! Not bad! I just want to say, team has swiped right on this challenge, okay? Our challenge. For example, हमारे शो में ये व्हाट्स योर नेम इन द शो इतने कंफ्यूज होने दो बीवियों के साथ यार सी हाउ कंफ्यूजिंग इट इज टू बी स्टैंडिंग नेक्स्ट टू बोथ द वुमेन तो ये शेरवेन बड़ी बोलती है इन द शो तो व्हाई डोंट वी आस्क हो जाए है ना एक शेर बोलते हैं हां और लेट्स सी इफ दे कैन टेल अस हु द ऑथर वाओ Welcome to the stage. सबसे पहले, I'm going to put you in a very hard position. I like hard positions, Ekta. Let me just tell you that. Yeah? Okay? So I just want to say that. The hard position I'm going to put you in, hashtag 20 year challenge. इन दो प्यार में से अगर आपको एक चुनना होता तो आप कौन सा चुनती? इन दो प्यारों में एक I choose him with the 9 badams and half of In the whole show, and I've seen it, I think he has the maximum confidence. There's one fantastic scene where he tells two really big billboards and says, I'll take both of you on. Awesome. Of course, two shows, you know, in one on one stage, what an epic idea. In dono shows ki piche, you've been the force and of course the light behind it. Actually, I'm just the channel. The light behind both the shows are the writers, Jaya Mishra, the producers, Mukta. On this side, it's my little boy Vikas, who's now spending most nights in my house. So yeah, can we call them up on stage right now? Vikas is over here. Jaya, Suyash, please come. Suyash, of course. Jaya, you have so much talent, Jaya and Kapil sir and everybody, to bring it together, but it's her vision through and through. I don't know about Panchbeat, but at least on our show I can clearly say that it's her vision. Wow. Mona, would you please say a few words? I'm really happy that the app is doing super duper well. It's just been a year that it was launched, or maybe a year and a half. Everybody's talking about the app, our show, Kehne Ko Hum Safar Hai. It was absolutely shocking to know that every woman in the, at the kitty parties were discussing our show. And I was really overwhelmed. Ekta's vision was absolutely brilliant. I remember when she called me and she offered me the role, it was shocking because nobody would have thought of me like that. About me. No, seriously, nobody would have thought of me like that to play the other woman. You know, they want me to usually play the wife. So thank you. Thank you for believing in me. Thank you. Gurdeep, if you talk about me, I'll faint. Talk about the show. This is the only time I'll be nice to Vikas, otherwise we'll keep fighting.
But thank you so much. It's been brilliant. I have thoroughly enjoyed this. Thank you for pushing me as always. Every show looks good because of the team behind it, and I would like to thank in our case it's a DOP and not a director. Please come forward. Oh God, it's a man. Why is every guy on this show so good looking? The most good looking. We have a really good DOP. We have a really good looking DOP. Challenge app challenge started from him. He has the app. Priyanka has the app. Siddharth has the app. Best in me, and she knows how to best me. So this I'm really excited about the show, and guys, do support them, I guess. Thank you, Sunil. Thank you so much. With us, everyone's talking about you. Just say a few words now. Come on, finally, and not in Ekta's ears. And you have to say about the show, not about the two people who are not on stage right now. One's Nikki Walia, and she's in London, and she has given so much time and energy to this character called Maya. And our lead actress, Harshita, is shooting for her film, and she wasn't able to be here, and she's really, really wanting to be here, and we couldn't come. From all the team, and I would like to say this, we had shot for 3 days, and we had gotten the footage back, and I think the cost of the show at that point of our time was 1/25 the cost right now. And when Ekta saw the footage, हमारी फुटेज लग गई थी, बिकॉज यू नो व्हेन एवरीवन कीप्स टॉकिंग अबाउट विजन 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 का मतलब बहुत बड़ा होता है, एंड दैट मीनिंग आई हैव ऑलवेज लर्न्ड फ्रॉम हर, एंड इट इज आफ्टर दैट नो नो दैट्स इंपॉर्टेंट टू नो दैट दोस 3 days इंटायर शूट वाज कैन एंड वी रीस्टार्टेड ऑल ओवर अगेन. The show took a year and a half to make, and you will realize it after you watch the show. It's not the first episode or the second episode. It'll be the 10th and the 12th that you'll see the magnitude of the vision that came from her. Yeah. I tell you, Vikas comes to me when I was making the show. He said, "थोड़ा wait करना पड़ेगा मैम." I said, "क्यों?" He said, "वो प्रियांक बिग बॉस में जा रहा है, तो वो जब आएगा तब हम उसके साथ शूट करेंगे." I said, "Okay." बाद में खुद बिग बॉस में घुस गया. I was like, "At least writing the whole thing." I was more than anyone waiting for both of them to come out. Okay, we can start punching. Kab eliminate honge? But nahi hue finale tak chale gaye. Well, can I please have a Pooja Banerjee to say a few words? Hi, Pooja. Arey yaar, part ko bilao. Part? Part? Yeah, both of you step forward. Till date, I think I've never played such a crazy character who's always on the forefront, takes the decisions, goes against the father, goes against the mother, takes a stand. I think that's a great character that I got a chance to play Bani. And season 2, of course, it's the same thing, you know, thinking whether I did something wrong or was the marriage a mistake. So I think it's a great character as Bani. I'm sure you guys must have loved it. I really love playing Bani, and बाकी तो चलता ही रहेगा. पार्ट तुम बता दो. कितना बड़ा भयंकर कैरेक्टर प्ले किया है, क्या डेप्थ लेकर आया है कैरेक्टर के अंदर. जो मुझे लोग पूछ रहे हैं, प्लीज आई एम टायर्ड ऑफ आंसरिंग व्हाट पार्थ इज डूइंग इन दिस. सो या बैड वंस इन अंडर प्रेशर. सो लाइक पूजा सेड, दिस इज द फर्स्ट टाइम दैट शी एक्सपीरियंस सच अ वंडरफुल एक्सपीरियंस, एंड आई for the first time had a cameo role to play. So for me it was a surprise, and I went there, I read my character, and when I met Pooja, of course, being playing sister brothers in some other show and then coming along and facing each other as और फिर यहाँ पर वापस हम लोग रोमांस कर रहे हो, बाद में जाके वापस भाई बहन बन रहे हैं. तो यस, बट आई एंजॉयड, आई हैड अ गुड टाइम, इट वाज अ गुड चेंज फॉर मी, एंड आई होप दैट कहने को हम सफर है सीजन 2 रॉक्स, एंड एज वेल एज पंच बीट, एज वेल एज पंच बीट, बिकॉज इट्स लुकिंग फैबुलस, द लुक इज फैबुलस, यू गाइस आर लुकिंग ब्यूटीफुल एंड हैंडसम एज एवर. सो Is as compared to the serials you have done in the past, yeah, and now this web series. I think Vikas takes center stage when it comes to this age group, because there's so many things that I don't even understand. I'm like, ah, okay. And then so I think creatively he helped the project completely, and his director, his cameraman, the team was
taking forth, and I was seeing it and thinking, ye nahi chalega. Short, everything. Yeah, I try to creatively ally, you know. Even on Mechanico, I'm creatively involved, but it's got to be coming from another source, because otherwise it will get repetitive. So I try to keep myself as the last point of connection, wherein I see if it creatively hits me or not. I don't want to be the one, maybe sometimes at the root germ level and then in the final level, but the rest of the process I let it be absolutely individually driven. Do few things amazing, like, oh, is it like that now? Yeah. I'm like, how does everyone have six pack abs? We used to have all shapes and sizes. Now we have one simple size. Size zero. Thank you. Our next question, please. Yes. Hi, Sarsa. I'm here from Indian Express. So tell me, both the shows have a lot of buzz around. So what was the reason that you decided to launch it on the same day? You want the audience to be split for choices? So actually, there are different audiences also. Secondly, in app, you're not competing for the same time slot as such, you know. So if they launch on the same day, a lot of traffic comes for one show and then you sample the other. So if a lot of audience is coming for Punch Beat, of course they're going to say, who are these, really people have these kind of marriage problems, but they might just sample. And clearly, as you see, there are two different types of audience distinctly. And with the lap, I think it will be a great week. For old. And both shows have a huge ensemble cast, so how difficult was it to get all of them together? Because for you, we were at the press con on 7th, which took us almost 70 days to organize with these very busy actors, but it's great fun. It's great fun to see these fantastic actors. I'm so grateful. Our next question, please. 1 million people watched, or 2 million people watched this episode, went into the second episode, dropped off in the fourth episode, came back in the sixth episode. You even know how many people watched, how many, and it's as intensive, and the kind of audience, the data is so, so clear. Yeah, Ekta, hi. Your production values and the mounting, the canvas, you know, it's on par with any feature film, you know, it's so rich, the grandeur. So when we watched it on the big screen, you know, it was evident. So you didn't consider making Punch Beat as a movie? Vikas is blushing at this moment. Vikas is looking like Chetane, come go up the stage and hug you just now. But actually, these guys, I have a very ambitious production. Our people, these producers I work with, they do not want to make their content look anything less. We respect our viewer too much. I mean, so what if it is on an app and not on a movie? You watch it at home, you watch it anywhere. You should get the feeling you're watching. Aapka time vasool hona chahiye. Paisa vasool to hum bolte hain movies, but time pehle vasool hona chahiye. Setting it straight. I love that. These are all the new lines, all right? This is going to go down in history, I can tell you that. Okay, up next. Any other questions? Actually, if you ask me, the one line of the second season is, it's very easy to love an emancipated woman. It's very tough to live with one, because old age conditioning keeps coming back. It's interesting, it's exciting to see somebody doing their own thing in life. But when that person is in your life, will you adjust to them? Secondly, we've always seen that we always see fairy tales till the point that you achieve what you want. But actually after that, the story begins. The struggles, the putting in your best, the understanding, and that's where most things go wrong, you know? Congratulations and all the best. Thank you. How polite. I love that. Next. Does that hurt you or does that take your audience away? I just want to say that I'm killing it everywhere, I feel, you know? Confidence, hashtag that. Alright. Private rakhna chahti hu. It's a new beginning. I just want you all to give me your wishes. That's it. Thank you. Beetha hai din unke ird-gird. Matlab baby aati hai to bahut zimmedari bhi aati hai. Multitasking bahut hai, but your last question. Thank you. Thank you.
Yeah, but go and follow Sameer Soni sir. Like he's done. Yeah. Today show launch ho chuka hai. Aapke kirdaar ke bare mein thoda sa hamari audience ko bataiye. Show launch ho chuka hai. Rahat. Yeah, yeah. आज शो लॉन्च हो चुका है, ट्रेलर आ चुका था, बहुत ज्यादा अप्रिशिएट किया। हां जी, मैं ये बताना चाहूंगा कि आई होप आप लोगों को ट्रेलर पसंद आए। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक्स टू एकता मैम एंड द एंटायर टीम ऑफ पंचवीर जिन्होंने एक्चुअली हमें मौका दिया। एंड कैरेक्टर के बारे में, राहत मैं प्ले कर रहा हूँ कैरेक्टर, तो आप जब शो देखेंगे तो राहत के विजन से पूरा शो देखने वाले हैं कि बहुत इंटेंस है, बहुत पेन है, वो आप ट्रेलर में देख ही चुके होंगे अभी तक। सो इट्स गोना बी व्हाट अ स्टार गाइस, दैट्स लारा काजोल, व्हाट अ स्टार। इफ आई टॉक अबाउट Rahat, it's gonna be crazy. The most good-looking boxer you have ever seen in the history of boxing. She's and I'm comparing with Hollywood. Never back down. He is way better than anybody. मतलब इससे better actor नहीं है industry में. This guy is killing it. Boxing क्या dancing देख लो इसकी, इतना मेहनती है. इसके अलावा किसी ने acting ही नहीं की है show में. क्या खेले हैं आपने? I love it. I'm very proud of you. बता दिया उसने. अरे selfie चाहिए यार इसके साथ. Blessed, I feel blessed and also it's a great feeling. And boxing and dancing के अगर मैं बात करूँ तो सबसे नहीं हुआ आपने कहाँ से डांसिंग तो मैं पैदा ही हुआ था तभी समझ गया मुझे डांसिंग करना, तो नथिंग कंपेयर्स टू दैट। ये तो मैंने कैरेक्टर के लिए किया था, सो बट यस इट्स गुड फन बॉक्सिंग आल्सो। ये जो आपकी गाइस ये रही, आ गई, आ जा सिंधुआ, कमिंग कमिंग, बहुत एक्साइटेड। देयर इज जस्ट सो मच हैपनिंग, देयर इज बॉक्सिंग, देयर इज डांसिंग, देयर इज क्रेजीनेस, देयर इज एंड वी ऑल यंग पीपल हैव सो मच एनर्जी, सो इतना गुड लुकिंग शो है ये। आपको इमेजिन, हम लोग को विश्वास नहीं हो रहा है इतना गुड लुकिंग, मतलब प्रियांक तो था ही बट शो गुड लुकिंग हो गया गाइस। और हम लोग कितने गुड लुकिंग है यार, लग रहे हैं अनुपम बंसल, सुयश, इन सब की मेहनत है ये। हमारा डायरेक्टर, हमारा डीओपी, दे हैव नेल्ड इट। विकास का विजन, वी ऑल आर लुकिंग सो प्रिटी। इस बंदी ने तो ब्रेसेस पहने कैरेक्टर के लिए, अब हटा दिए, बट हम लोग वी हैव गॉन ऑल आउट, वी गॉन, वी हैव डन एवरीथिंग दैट वी कुड इन आवर ओन वे टू लाइक मेक द शो लुक एंड वी हैव गिवन अप ऑन अ लॉट ऑफ थिंग्स, क्योंकि ये 2 साल की मेहनत है हम सब की, तो ऑब्वियसली वी हैड टू गिव इन। हम बाल नहीं कटा सकते, कंटिन्यूटी मेंटेन करना है, बॉडी वेट मेंटेन करना है, ये वो दुनिया भर की चीजें, सोना भी है, सो वी डोंट लुक ब्लोटेड। दिवाली एंड ऑल वी वर शूटिंग, सो वी हैव डन ऑल दैट, सो आई थिंक इट्स बीन वन ऑफ दोस लॉन्ग जर्नीज जो एक मूवी के लिए आप एक्सपीरियंस करोगे, वो हमने पंचपीठ पे कर लिया है। एंड टुडे वी फील लाइक कि जो भी हम लोग ने इतना एफर्ट डाला है, द रिजल्ट इज राइट देयर, सो वी आर रियली हैप्पी। सिंधु, व्हाट डू यू वांट टू से सिंधु? दैट रियली गॉड Didi. It's my first show guys. Please watch Punch Beat. बहुत मजा आएगा आप लोग को। बताया कि हम Punch Beat पहले ही करने वाले थे, जैसे मैं Splits फिला से आया था, तो वो एक्चुअली टर्निंग पॉइंट था। जब मैं Splits से बाहर आया था तो मैंने Punch Beat साइन किया था, लेकिन मैं बिग बॉस चला गया, फिर बाद में पता चला कि विकास भी बिग बॉस जा रहा है, तो एक तो हमने कहा चलो मैं रुक ही जाती हूँ, फिर जब ये दोनों आ जाएंगे तब मैं Punch Beat बना लूंगी। सो यस यू कैन से दैट। उसके बाद हमने और इसको कोशिश करी कि और बड़ा बना सके। फाइटिंग के बहुत सारे सीन्स हैं, उसके बारे में थोड़ा सा बताएंगे। फाइटिंग के आपको बहुत सारे सीन्स मिलेंगे शो में, एक सिर्फ बॉक्सिंग नहीं मिलेगी, एक एमएमए सीक्वेंस भी मिलेगा जो बहुत इंटरेस्टिंग है, तो वो शो देखिए और आई होप आप सबको बहुत पसंद आए। बहुत मेहनत करी है, थैंक यू सो मच गाइस, थैंक यू। आज कुछ है, आज कोई डे है ना, सम डे, रोज डे बताओ, किसको दूंगा, टाइम ही नहीं है मेरे पास, मम्मा को दे दूंगा घर जाके। नहीं यार, नहीं मुझे नहीं देना है किसी को, मुझे अब नहीं देना किसी को, रोज नहीं देना मुझे, नहीं देना मुझे। हाँ जी, ऑल द वेरी बेस्ट शिल्पा जी, ऑल द वेरी बेस्ट, लाइक वो जहाँ जाती है शी इज डूइंग वेरी वेल एंड आई होप ऑल द गुड लक एंड वेरी गुड विशेज विद हर। सो थैंक यू सो मच गाइस, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। पर हिट हुआ था, लेकिन जब ये मेरी फैमिली आया तो सब ने मुझसे पूछा, अरे आपका कहने को हम सफर बहुत हिट हुआ, ये मेरी फैमिली का आपको टेंशन हो रही है? टेंशन नहीं थी मुझे, एंड ये मेरी फैमिली ऑल्सो डिड इक्वली वेल, और अभी कहने को हम सफर का सीजन 2 आ गया। आई एम वेरी वेरी एक्साइटेड बिकॉज सीजन 2 इज ऑलवेज अ गुड न्यूज फॉर एवरीबडी, फॉर व्यूअर्स, फॉर प्रोड्यूसर, for actors, for writers, because you're taking the story forward and also the fact ki aapki story ko appreciate kiya gaya hai. So I'm looking forward ki 14 February kab aayega aur kab release hoga. Okay.
काफ़ी लोग मुझे मैसेज करते रहते हैं इनबॉक्स में, मेल्स में, दैट व्हाई आरंट यू डूइंग टीवी, हम वेब शो नहीं देख पाते. आई डोंट नो, अभी तक लोगों को ज़्यादा आदत नहीं है इन स्मॉल टाउन्स की वेब शोज़ देखें. आई डू मिस बीइंग ऑन टीवी, बट वेब शोज़ की गंदी आदत लग गई है मुझे. 3 महीने काम करो और फिर छुट्टी. सो आई एम एंजॉइंग इट. किरदार के बारे में थोड़ा सा बताइए, कितना प्रिपेयर करना पड़ा? एक मैरिड वुमन का किरदार निभाने वाली है आप इसमें, तो थोड़ा सा बताइए उस बारे में कि किस तरह का किरदार है. अनन्या जो है वो शुरू से इंडिपेंडेंट वुमन रही है, यू नो, एंड शी वॉज इन लव विद अ मैरिड मैन इन सीजन 1, और उसको हमेशा से एक वैलिडेशन चाहिए था अपनी शादी के लिए. तो सीजन 2 में, मतलब सीजन 1 के बिगनिंग में शादी हो गई. सीजन 2 इज़ ऑल अबाउट अनन्याज इंडिपेंडेंस, यू नो, एंड रोहित की ज़िंदगी में प्रायोरिटी बनना, जो वो नहीं बन पाई, इसलिए उसे छोड़कर चली गई थी सीजन 1 में. सो सीजन 2 में यू विल सी अ लॉट ऑफ डिफरेंट थिंग्स अबाउट वुमेन एम्पावरमेंट एंड हाउ अ वुमन should never leave her job just because she is married, you know. Bilkul main abhi tak mili nahi hu Ravi se, because main Australia mein thi for almost a month, to ab main wapas aayi hu. I'm just dying to see the baby. Yeah, ekta ki, you know, chehre pe ek alag glow hai. It's a beautiful phase that she is going through, and I wish her a lot of love. Valentine's Day bhi aane wala hai, aapka kya plan hai is saal? Shoot hai us din, night shift. Aa jao. Okay, anything you would like to say to... Good. Haan ji sir, boliye. पहली बार तो मैं मिस्टर समीर को होप लोगों को उतना ही पसंद आएगा जितना फर्स्ट सीजन पसंद आया है. एंड आई एम रियली होपिंग दैट दे विल लाइक माय कैरेक्टर, बिकॉज मेरे लिए बहुत कुछ नया है इस सीजन में करने के लिए, और किया भी है. तो आई एम श्योर, आई एम जस्ट वेटिंग फॉर द गुड फीडबैक. वेब सीरीज में भी कंपटीशन का बहुत ज़्यादा हो गया, काफ़ी सारे वेब सीरीज आ रहे हैं, कितना डिफरेंट होगा और क्या कहना चाहेंगे कि ओल्ड बालाजी बालाजी ब्रांड नेम, तो क्या कहना चाहेंगे? सर आप बड़े सारे सवाल पूछ गए एक साथ. क्या सवाल आप रिफरेंस कॉम्पिटिशन है? देखिए कॉम्पिटिशन, हाँ चलो ठीक है. देखिए जहाँ तक कंपटीशन की बात है, अगर वो टेलीविजन हो या फिल्म हो या वेब सीरीज हो, कंपटीशन सब जगह होगा, पर एंड में जो क्वालिटी होगी वही सरवाइव करेगी. एंड आई थिंक जो बालाजी और एकता का जो सेंसिबिलिटीज़ है, जो एक्सपीरियंस है, उन्होंने फिल्में बनाई हैं इतने सालों से, इतने हिट सीरियल दिए हैं, तो वो कहीं तरह एक ऑडियंस की नफ्स को जानती हैं, पहचानती हैं. तो आई थिंक तभी आप देखेंगे जो दो शो हम प्रमोट कर रहे हैं आज, बिल्कुल ही अलग हैं, उनकी सोच अलग है, जनरेशन अलग है, एंड शी नोज वट शी इज डूइंग. सो आई थिंक ऑफ ऑल, मतलब मैं ऑब्वियसली पार्शल रहूँगा, मैंने दो शोज किए ऑल्ट के साथ, मगर एज अ प्लेटफॉर्म ऑल्ट इज डूइंग एक्सट्रीमली वेल. और उसमें अगर आप प्लेटफॉर्म, अगर आप ऐप को डाउनलोड करेंगे, तो जिस डिफरेंट टाइप के आपको शोज देखने को मिलेंगे, आई थिंक दिस समथिंग फॉर एवरी वन. सो आई थिंक एक तो एज अ ट्रेल ब्लेजर, एंड दिस इज अनदर वन. एंड आई थिंक इट्स द ओनली हिंदी ऐप व्हिच इज डूइंग सो वेल, वन ऑफ द फर्स्ट, एंड इट्स रियली डूइंग वेल. क्योंकि वैलेंटाइन डे के मौके पर आपका शो भी आ रहा है, तो स्पेशल प्लानिंग होने वाली है आप लोगों की तरफ से वैलेंटाइन डे पर? देखिए वैलेंटाइन डे बहुत स्पेशल है, मैं अपनी वाइफ और अपनी बेटी के साथ खाने बाहर जाऊंगा, हमेशा जाते हैं, बेटी को छोड़ नहीं सकता, वो भी मेरी वैलेंटाइन है. सो वो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है. इनफैक्ट आई थिंक हमारी स्क्रीनिंग रखी गई है वैलेंटाइन डे के साथ. अब बेटी के साथ नहीं आ सकती है, वह नीलम और मैं ज़रूर जाएंगे. तो डबल, जैसा आपने बोला डबल धमाका, तो एब्सोल्युटली करेक्ट, लव भी है और वर्क भी है, इंशाल्लाह दोनों में सक्सेसफुल रहेंगे. तो हमारे मेकर्स ने उस दिन हमारा स्क्रीनिंग रखी है, विच इज़ अ ग्रेट थिंग, क्योंकि हाँ कहीं ना कहीं जाते हैं डिनर खाने, तो डिनर खाने के बाद हम स्क्रीनिंग देखने आएंगे अपने वैलेंटाइन के साथ. और अच्छे शोज़ है, एक यंग जॉनरा का है, एक कॉलेज शो है, वेयर द फील इज़ नाइस, द पीपल आर द बेस्ट, गुड लुकिंग पीपल यू कैन सी. और एक दूसरा शो है जो काफ़ी मेच्योर और सेंसिबल है, जिसमें काफ़ी सारी जिम्मेदारियाँ हैं, काफ़ी प्यार है, ट्विस्ट है. सो आई एम रियली एक्साइटेड, लुकिंग फॉरवर्ड टू वॉच बोथ द शोज, कहने को हम सफर है 2 एंड ऑल्सो पंचबी. अच्छा जी, ये मेरा वेकअप लुक है, मैं अभी उठ के आया हूँ, और आई जस्ट वॉश माई हेयर एंड आई कम, क्योंकि टाइम नहीं मिला, मुझे सुनने में आया कि मैं लेट हो रहा हूँ, तो मैं जल्दी भाग आया. एंड यस, दिस इज़ दी ओनली लुक आया जी.
एक्चुअली मैं इतना कहना चाहूँगा आई एम ओवरवेल्म्ड बाय द रिस्पॉन्स और मैंने उम्मीद नहीं किया था कि अनुराग इतना पसंद आएगा लोगों को. काफ़ी जगह मुझे ये भी पता चला कि अनुराग इज द मोस्ट लव्ड कैरेक्टर. सो आई थैंक ईच एंड एवरी वन ऑफ यू फॉर लविंग मी एज अनुराग एंड ट्रस्ट मी आई विल सरप्राइज यू. मैं और भी सरप्राइजेज है एज अनुराग आगे भी जाकर जैसे स्टोरीज टर्न होंगे ट्विस्ट आएंगे सो आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा. सो आई एम रियली एक्साइटेड एंड थैंक यू सो मच. वैलेंटाइंस डे यार वैलेंटाइंस डे बनाओ खुशियाँ बनाओ प्यार बांटो और ना ही अपने द पीपल यू लव बट ऑल्सो विद द पीपल हु हैव लव्ड यू. आपका परिवार आपके फैमिली वाले आपके रिश्तेदार उनके साथ वक्त बिताइए आपके दोस्तों के साथ वक्त बिताइए और एंजॉय कीजिए स्प्रेड लव. अरे ये शो बनाने का रीज़न बालाजी नहीं है. शो बनाने का रीज़न मुझे ये शो बनाना है वो अच्छी बात है कि बालाजी के ऑल्ट फॉर्म प्लेटफॉर्म पे आ रहा है बिकॉज पैसे अच्छे दिए उन्हें हम लोगों को बनाने के लिए. फिर भी हमने और एक्स्ट्रा खर्चा किया है और बहुत लिबर्टी मिलती है और एक तरीके का जब आपका कोई विजन समझता है और आपके विजन को इम्प्रूव करता है और उसका मैं साथ देता है तो ऑब्वियसली द रिजल्ट्स आर ऑलवेज गुड. यू विल सी हाउ द शो इज़ लुकिंग एंड हाउ एवरीवन हैज़ डन ऑन द 14th of February. इसीलिए तो मैं आजकल वेब कर रहा हूँ कि मुझे बर्थडे ही क्रिएटिव फ्रीडम मिलती है. कॉन्सर्ट का वेब सीरीज बहुत ग्रो कर रहा है कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा है. ये अलग बात कि बालाजी का नाम काफ़ी ज़्यादा है ब्रांड ने लेकिन फिर भी क्या यार अभी ना आई थिंक द होल वेब मार्केट इज़ इन अ वेरी नेसेंट स्टेज. अभी क्या कंपटीशन है कौन चल रहा है कौन नहीं चल रहा है वो पता नहीं होता. वो तभी पता चलता है जब उसका नेक्स्ट सीजन आता है. तो इसलिए इट इज़ हेयर टू स्टे इट इज़ हेयर टू ग्रो. द ओनली थिंग दैट विल चेंज इज द बजट्स. अभी कोई कुछ भी पे कर रहा है अभी कोई कुछ भी चीज़ें हो रही हैं. जब एक बार मार्केट सेट हो जाएगी वैन यू विल हैव पैरामीटर्स ऑफ जजिंग इन टर्म्स ऑफ वॉट हैज़ वर्क वॉट इज नॉट वर्क सो ऑब्वियसली चेंजेस विल हैपन देन. सी आई टेल यू व्हाट हैपेंड इस शो पे ना प्रियांक को हमने इस शो के लिए आई थिंक रोडीज के बाद फाइनल कर लिया था विच इज़ लाइक 2 years back. देन ही वेंट इन टू स्प्लिट्स. जब वो वहाँ से वापस आया तो बिग बॉस वॉज ऑफर्ड टू मी एंड आई वॉज गोइंग एंड देन दे ऑफर्ड बिग बॉस टू हिम ऑल्सो. सो दैट्स वेयर एकता वॉज मैंशनिंग इन द कॉन्फ्रेंस की एक काम करें हम 4 महीने आगे पुश कर. 4 महीने क्यों? मैंने कहा देखो वो क्या है ना द हीरो वन ऑफ द हीरोज इज हैज़ बीन ऑफर्ड बिग बॉस लेट हिम गो टू बिग बॉस वेन ही कम्स बैक वी विल डू इट. सो आई थिंक दैट्स इट्स बीन अ लॉन्ग द लेट मी पुट इट ऑल्ट बालाजी द प्रोडक्शन हाउस हैज़ रियली कोऑपरेटेड फॉर हिम टू बी एबल टू ग्रो एंड गेट दैट अपॉर्चुनिटी एंड नाउ ही इज गोइंग बैक एंड शूटिंग विद अस. सो आई थिंक दैट्स वन ऑफ द रीजन वाई वी हैव वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर फेसेज टू बी ऑन द शो. देखिए मेरा सेट पे क्या है कि मैं अपने डायरेक्टर को उसका काम करने देता हूँ क्योंकि मुझे लगता है हर किसी की अपनी एक्सपर्टीज़ होती है. मेरी अपनी एक्सपर्टीज़ है मैं लिखता अच्छा हूँ तो ये लिखा मैंने शो है. मेरे साथ मेरी टीम थी जिन्होंने काम किया है जुबरान ने डायलॉग्स किए हैं. डायरेक्शन में क्या होता है बिफोर यू गेट इन टू डायरेक्शन यू गिव नरेशंस यू काइंड ऑफ सिट इन टू वर्कशॉप्स. मीता वशिष्ठ है वॉज रिस्पॉन्सिबल फॉर काइंड ऑफ इंट्रोड्यूसिंग माई कंप्लीट न्यू कास्ट विद द बेसिक्स ऑफ एक्टिंग एंड अंडरस्टैंडिंग एंड आई हैव डन अ लॉट ऑफ वर्कशॉप्स एंड सुयश वॉज डायरेक्टिंग द शो एंड फ्रॉम देयर ऑनवर्ड्स थिंग्स हैव बीन अ रोलर कोस्टर राइड. लाइक इतने स्कैंडलस पंगे झगड़े क्या क्या नहीं हुआ इस शो के ऊपर पर आई थिंक इट कम्स ऑल वर्थ इट जब आप देखते हो शो और आपको पता चलता है कि अरे अच्छा क्या. कॉन्ग्रेचुलेशन्स आई होप दैट आप बहुत अच्छा काम करें पब्लिक के लिए एंड कांग्रेस शुड बी वेरी हैप्पी विद यू. शी इज़ अ वेरी केयरिंग ह्यूमन बींग अपार्ट फ्रॉम ऑल ऑफ दीज थिंग्स. वो आपने देखा है तो आई एम होपिंग दैट शी विल केयर फॉर द पीपल एंड शी विल वर्क फॉर देम. उनमें बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं और आई थिंक वन ऑफ देम इज़ दैट शी इज़ अ वेरी केयरिंग ह्यूमन बींग. सो आई थिंक दैट विल कम इन फोर फ्रंट एंड आई विल बी गुड. For Bollywood news update, please subscribe our YouTube channel Bollywood Dangle and please don't forget to press bell icon.